The man is not finished when he is defeated, but he is finished when he quits. आदमी कभी युद्ध में हारने के बाद समाप्त नहीं होता, पर जब युद्ध भूमि छोड़कर भाग जाता है तब वो समाप्त होता है। तो जीतने वाले को लड़ना पड़ता है और लड़ते लड़ते जीत हासिल करनी पड़ती है। इतिहास ऐसे ही लिखा नहीं जाता। इतिहास खून के बूंदों से, परिश्रमों